हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस ये मेरा फर्स्ट ब्लॉग है। तो हम यहाँ पे गाड़ी चलाते हैं कंपनी में। तो हम ये कोई ब्लॉग नहीं है अपना, वो बता रहा हूँ, मतलब कुछ समझ रहे हो ना, ये सिस्टम बता रहा हूँ। अरे क्या बोलते हैं, ऐसे अपना पर्सनल कुछ बता रहा हूँ। तो मैं यूट्यूब में ब्लॉग बनाने चाहता हूँ, तो आप लोग थोड़ा सपोर्ट कीजिएगा। तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए कल से ब्लॉग स्टार्ट कर देंगे हम।